पाणीपाग विभाग बड़ सूचना तातीर लगे ब्रेक आज राज्य कालबैशाखी वर्षा 30 जाए निर्धूप छेचिब 5 तारिख पर्यंत राज्यर अनेक स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लगी घूर्णिझड़ सांग को ग्रीष्म प्रभाव नहीं पाणीपाग केन्द्र सूचना रखिछि। तेज पश्चिमबंग उपर सक्रिय घूर्णिबलय और यह सहित जड़ित निम्न चापरेखा ओडिशा पर्यंत व्यापीछि। यार प्रभाव में आज 30 तारिख पर्यंत राज्यर अनेक स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लगी भयंकर वज्रपात थिबारु अधिकांश जिला को सतर्क रहिबा पई आज उत्तर ओडिशा को ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। सर्वाधिक वर्षा वज्रपात घूर्णिझड़ नहीं सुंदरगढ़ केउझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक गंजाम गजपति को सतर्क कर आगामी किछि घंटा मध्य समस्त जिला मानक आरंभ हो कालबैशाखी वर्षा वज्रपात। आज अपराह्न मध्यरात्रि मध्य अधिकांश स्थान में झटका पवन देखा मिल 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सह झटका पवन अधिक रहिबा नहीं सूचना रखिला पाणीपाग केन्द्र। एपटे सारा राज्य में कालबैशाखी आसुथिबारु आज राज्य में बदलुछि पाग गुळुगुळिरु सामान्य मिलिब आश्वस्ति। अधिकांश स्थान में ताती कमिबा सांगकु 3 ରୁ 4 डिग्री मध्य ताती ह्रास पाइबा नहीं सूचना रखिला पाणीपाग केन्द्र। तेज जानतु कौन रही आज पाणीपाग को नहीं बड़ अपडेट के 7टी जिला को भयंकर कालबैशाखी नहीं आज आसंता काली पर्यंत ऑरेंज वार्निंग चेतावनी रखिला विभाग और क्यों 18 जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात ने येलो वार्निंग जारी कला आंचलिक पाणीपाग विभाग। ता पूर्व वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करनथले सब्सक्राइब और शेयर कमेंट करिया पई जवाब भी भूलत रही। भारतीय पाणीपाग विभाग आसला बड़ सूचना बंगोपसागर संलग्न पश्चिमबंग उपकूल सृष्टि होइछि घूर्णिबलय। यार ट्रप लाइन ओडिशा उपर दे लंबिछि। यार प्रभाव में राज्यर अनेक स्थान में आज आरंभ हो प्रबल वर्षा वज्रपात। 5 तारिख पर्यंत राज्यर अनेक स्थान में देखा मिल घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात। उपकूल उत्तर दक्षिण और पश्चिम ओडिशार प्राय अंचल में भयंकर घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लगी सर्वाधिक वर्षा वज्रपात और घूर्णिझड़ नहीं उपकूल उत्तर जिला को जारी होइछि हाई अलर्ट। यार प्रभाव आज राति देखा मिल आज राति अनेक स्थान में घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लगी सुंदरगढ़ केउझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक सह गंजाम गजपति को सतर्क रहिबा पई कुहाଯାଇଛି। भयंकर कालबैशाखी थिबारु ऑरेंज वार्निंग जारी करछि विभाग। ए समस्त जिला मानक 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सह झटका पवन लगी और पाणीपाग विभाग जारी करथिबा सूचना अनुसार भयंकर वज्रपात थिबारु समस्त को सतर्क रहिबा पई विभाग पक्षरु परामर्श जारी होइछि। विशेषकर वज्रपात समय सुरक्षित स्थान रहिबा पई पाणीपाग विभाग परामर्श जारी कला। एवं 18 जिले में आज कालबैशाखी जनित वज्रपात लगी 18 जिला विशेषकर झारसुगुड़ा संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ कंधमाल कलाहांडी नवरंगपुर मालकानगिरी कोरापुट और रायगढ़ जिलार प्राय अंचल में आज बिजुली घड़घड़ी वज्रपात लगी 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिब। घूर्णिझड़र संभावना रही वज्रपात संभावना रही बिजुली घड़घड़ी सांग को केतेक स्थान में वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र सूचना देछि। समस्त जिला मानकर प्राय अंचल में आज वर्षा हेबार सूचना रखिछि विभाग। सर्वाधिक वर्षा वज्रपात मयूरभंज बालेश्वर केउझर और भद्रक जिले में जारी रहिबार संभावना थिबारु समस्त को सतर्क रहिबा पई पुणी थरे परामर्श जारी करछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेज राज्य में कालबैशाखी आसुथिले भी राज्यर अनेक स्थान में आज भी ग्रीष्म प्रभाव सांग को गुळुगुळी देखा मिल पश्चिम सह उत्तर ओडिशा विशेषकर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर बरगढ़ सोनपुर बलांगीर नुआपड़ा अनुगुल बौद्ध समेत कलाहांडी और नयागढ़ जिले में भयंकर गुळुगुळी सांग को ग्रीष्म प्रभाव जार रहिबो। हिट वेव नहीं चेतावनी रखिछि पाणीपाग केन्द्र। यास वार्म नाइट नहीं सूचना रखिछि पाणीपाग केन्द्र। एतद व्यतीत उपकूल जिलार प्राय अंचल में गुळुगुळी सांग को ग्रीष्म प्रभाव संभावना रही। आज 11 जिला को जारी होइछि चेतावनी। भयंकर ग्रीष्म प्रभाव देखा मिल गुळुगुळी नहीं सतर्क कर सर्वाधिक गुळुगुळी और ग्रीष्म प्रभाव नहीं मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गंजाम गजपति को ग्रीष्म प्रभाव सांग को गुळुगुळी नहीं चेतावनी जारी होइछि। आसंता कालिठु बढ़ुछि वर्षार परिमाण सांग को भयंकर वर्षा वज्रपात और घूर्णिझड़र प्रभाव। सर्वाधिक वज्रपात और घूर्णिझड़ नहीं मयूरभंज केउझर बालेश्वर भद्रक को सतर्क रहिबा पई कुहाଯାଇଛି। समस्त जिला मानकर भयंकर वज्रपात थिबारु समस्त को सतर्क रहिबा पई पाणीपाग विभाग परामर्श जारी हला।